जब भी हम अपने सपनों के लिए पहला स्टेप लेते हैं तो हमें सिर्फ एक चीज चाहिए, भरोसेमंद साथी। चाहे हो ऑनलाइन क्लासेस, ऑफिस का इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट या गेमिंग का क्रेज, हर नीड का एक ही सॉल्यूशन, सोनी कंप्यूटर, अंबिकापुर। यहाँ मिलता है लेटेस्ट लैपटॉप्स, पीसीज, PS5, ड्रोन, कैमरा, पीसी बिल्ड, एक्सेसरीज, ओरिजिनल प्रोडक्ट्स और सर्विस जो दिल से की जाती है, क्योंकि हम सिर्फ प्रोडक्ट नहीं, आपका भरोसा बेचते हैं। सोनी कंप्यूटर, हैप्पी कस्टमर्स, ट्रस्टेड सर्विस।